السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. تمام قسم کی حمد و ثنا بزرگی اور بڑائی اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جو ہم سب کا رب خالق و مالک اور صحیح معنوں میں عبادت و بندگی کے لائق. اس کے بعد درود و سلام نازل ہو سرور کائنات محسن انسانیت یتیموں کے والی غلاموں کے مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرات آج درس کا موقع شیخ کی جانب سے ملا ہے. آج میں ایک ایسی بات کی طرف آپ لوگوں کا دھیان دلانا چاہتا ہوں جس کی بہت ہی زیادہ ضرورت سماج و معاشرے کو. کہنے والے نے کہا تھا کہ آج ترقی کے ہم تمام منازل طے کر چکے ہیں, ٹیکنالوجی ہو, سائنس ہو, ہر ایک سے ایک ترقی کی چیزیں, لیکن آج بھی لوگوں کا آپس میں ملنا جلنا, لوگوں کے حقوق کی پاسداری, رشتے ناطوں کو جوڑنا اور دلوں میں رب کا خوف, یہ ختم ہو چکا ہے. اگر کسی بزرگ سے ہم پوچھیں, سوال کریں کہ آپ کا دور اچھا تھا کہ آج ترقی پسند دور اچھا ہے, تو بزرگ ضرور جواب دیں گے کہ ہمارا دور اچھا تھا, کیونکہ اس زمانے میں لوگ ایک دوسرے کا خیال کیا کرتے تھے, ایک دوسرے کے دکھ درد کو سمجھتے تھے, رشتے ناطوں کی اہمیت تھی. لیکن آج کے اس زمانے میں ایسا کچھ نہیں ہے, اب مفاد پرستی جڑ چکی ہے. اپنی ذات کو کچھ فائدہ ہے تو آپ کے قریب ہوں گے, اپنی ذات کا کوئی فائدہ نہیں ہے تو آپ کے قریب نہیں ہوں گے. چاہے سگا بیٹا کیوں نہ ہو, سگا بھائی کیوں نہ ہو, اپنی بیوی ہو, بچے ہوں, اتنا زیادہ مفاد پرستی عام ہو چکی ہے کہ بڑا عجیب مرحلہ اور بڑا عجیب مسئلہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں, صحیح روایت ہے, حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اللہ کے نبی نے نصیحت کی تھی. بہت ہی اہم باتیں اس حدیث میں ہیں, تین باتیں ہیں جو آج ہمارے معاشرے کو اگر اس ترقی پسند دور میں ہمارا سماج اپنا لے اور کوئی بھی فرد اپنا لے تو انشاءاللہ وہ بہترین انسان ضرور بنے گا. آج انسانیت نہیں ہے, انسان کا درد نہیں ہے, لوگوں کے حقوق کی کوئی پاسداری نہیں ہے, الا ماشاءاللہ بہت کم دیکھنے کو ملتا ہے. میں اپنا تجربہ اس کم عمری میں بتا رہا ہوں کہ سگے اپنے نہیں ہوتے ہیں, وہ دوسروں کی بات ہی الگ ہے, سگے اپنے نہیں ہوتے ہیں. کسی شہر میں اگر چلے جائیں تو سگا اپنا دور نظر آتا ہے. زندگی اتنی زیادہ بڑھ چکی ہے کہ بڑا افسوسناک مرحلہ ہے. باپ سگا باپ کہتا ہے کہ بیٹا میرا جب نہیں ہوا, میں باپ ہوں تو تمہارا کیسے ہو جائے گا. یہ مسائل ہیں, اللہ کے نبی علیہ وسلم کی بہت پیاری باتیں ہیں جو میں آپ حضرات کے سامنے شیئر کرنا چاہتا ہوں. اعتماد سے نبی علیہ وسلم نے کہا, اعتماد نے کہا اللہ کے نبی مجھے کچھ نصیحت کریے, اور یقین جانیے یہ تین باتیں اتنی اہم ہیں کہ زندگی کا کے اندر انقلاب پیدا ہو سکتا ہے اور ایک انسان بہترین انسان بن سکتا ہے. اللہ کے نبی علیہ وسلم نے کہا کہ اتق اللہ حیث ما کنت, تم جہاں بھی کہیں رہو اللہ سے ڈرتے رہو. اللہ سے ڈرنا آج کی اس ترقی پسند دور میں, موبائل کا زمانہ ہے, ہر نوجوان چاہتا ہے کہ وہ موبائل اکیلے چلائے. کیوں؟ باپ سے بھاگ رہا ہے, ماں سے بھاگ رہی ہے بچی, بیوی شوہر سے بھاگ رہی ہے, موبائل نہیں دکھانا چاہتی. ہم برائی لوگوں کے سامنے نہیں کر پاتے, ہم کرپشن لوگوں کے سامنے نہیں کر پاتے, ہم بڑے بڑے چیزوں کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں لیکن لوگوں سے چھپ کر کے رہتے ہیں. ہم کھلی کتاب کیوں نہیں بننا چاہتے؟ ہمارے اعمال کیوں بہتر نہیں ہیں کہ ہم لوگ چھپ کر کے کوئی کام کریں, کوئی عہدہ ہو, کوئی منصب ہو, کوئی ذمہ داری ہو, انسان اس کو چھپانا چاہتا ہے.
अल्लाह के नबी सल्लम की हदीस है कि बुराई वो है जो तुम्हारे दिल में खटक जाए, लेकिन आज माजरा क्या है, जो कुछ खटके दिल में उसे छुपा करके करो। अल्लाह के नबी ने तकिल्ला है सुना तुम, जहां कहीं भी रहो अल्लाह से डरते रहो। जहां कहीं का मतलब क्या है, बाजार में है वहां भी रब से डरना है, मस्जिद में है यहां भी अल्लाह से डरना है, अपनों में है वहां भी अल्लाह से डरना है, गैरों में है वहां भी अल्लाह से डरना है। आज गैरों की बात आती है तो हमारी खवातीन घर से पर्दा करके निकलती हैं, लेकिन गैरों में पहुंचती हैं तो पर्दा निकल जाता है। क्यों? अपनों में डर था कि लोग पहचानते हैं। इत्तकिल्ला हैसुमा कुंत की नसीहत कहां गई कि जहां कहीं भी रहो तुम अल्लाह से डरते रहो। आज दुनिया के अंदर हम लोग देखते हैं कि वसीयत की इतनी अहमियत है और हम लोग नबी का कलमा पढ़े हुए हैं। हाँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन कब्र में जो सवाल करेगा उसमें एक सवाल ये भी होगा, मन नबी का तेरा तुम्हारा नबी कौन था? उस नबी की वसीयत पर हम काम नहीं धर रहे हैं क्या? हम लोग ये समझते हैं कि हमेशा हमको यहां रहना है? जहां कहीं भी रहो अल्लाह से डरते रहो, रात की तन्हाई हो, दिन का उजाला हो, अपने हो या गैर हो, कहीं भी हो इंसान अल्लाह से डरता रहे। आज किस तरह के पहन दौर में कंप्यूटर का जमाना है, मोबाइल का तस्करा मैं इसलिए इतना करता हूं कि मोबाइल ने आज लोगों को बेहया बना दिया बहुत ही खतरनाक तौर। बुराई अपने चरम सीमा पर पहुंच चुकी है मोबाइल के जरिए। इंसान नंगा हो चुका है मोबाइल में, अकेले है वो जो मन में आता है देखता है, और तमाम वसाइल मौजूद हैं बेहयाई और फहाशे के, आसानी से आप वहां तक पहुंच सकते हैं। तो इस नाते ही हदीस की अहमियत हमारे और आपके जहन में इतना ज्यादा बैठना चाहिए कि हम लोग इससे बच सकें। इत्तकिल्लाह हैसुमाकुम, जहां कहीं भी रहो अल्लाह से डरते रहो। दूसरी नसीहत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारत फरमाई कि वात बेल सैयत हसना तमहुहा, कि इंसान जाहिर सी बात है अल्लाह से डरने की कोशिश करेगा, गलती होगी। ऐसा नहीं है कि इंसान फरिश्ता हो गलती ना हो, गलती होना फितरी चीज है। अब गलती पे गलती किए जाना ये अलग मामला है, इंसान अपने आप को बड़ा जरी समझ लेता है, अपने आप को रब के सामने पता नहीं क्या समझ लेता है कि वो गुनाह पर गुनाह किए जाता है, सोचता है मैं अल्लाह से माफ करा लूंगा, नौजुबिल्ला। ये बड़े अफसोसनाक मामला। अल्लाह के नबी सल्लम ने कहा कि जब भी कोई गुनाह हो जाए फौरन नेकी करो, तमहुहा, वो नेकी उस बुराई को मिटा देगी। कुरान करीम की आयत है, अल्लाह ताला बयान फरमाता इन्नल हसनाती युज़हिबन सय्यिआत, बेशक भलाइयां बुराइयों को खत्म कर देती है। तो जब भी कोई गुनाह हम इंसानों से हो, हम लोग इंसान हैं फरिश्ता नहीं है, गुनाह होना है। और बहुत सारी हादीस आती हैं, आप लोग जानते होंगे, खैरुल खताइना तव्वाबून की रवायत की बेहतरीन गुनहगार वो है जो तौबा करे, मतलब कि गुनहगारों को इज्जत बढ़ाई जा रही नहीं बल्कि गुनहगार को बतलाया जा रहा है कि इंसान तौबा कर ले ताकि उसकी जिंदगी बेहतर हो जाए। वो भी हदीस आप लोगों ने सुना होगा कि इंसान गुनाह करता है दिल पर काला धब्बा पड़ जाता है आहिस्ता आहिस्ता आहिस्ता। आज मौसम में यही चल रहा है, एक गुना पहले तो गुनाह नहीं करता इंसान, लेकिन जब एक गुनाह कर लेता है तो जरी हो जाता है और गुनाह पे गुनाह किए जाते हैं, सारी चीजें हलाल हो जाती हैं। इंसान थोड़ी चोरी करता फिर बड़ी बड़ी चोरियां करने लगता है। तो ये बड़ी अफसोसनाक बात है। अल्लाह के नबी सल्लम ने बयान फरमाया कि जब भी कोई गुनाह हो जाए फौरन तौबा करो, अच्छा काम करो ताकि उस बुराई का कफारा बन जाए। और हम लोग बखूबी जानते हैं कि इस्लाम में कितना ज्यादा अहमियत है इन चीजों का कि जुमा की नमाज है, जुमा की नमाज अगर हम लोग पढ़ लें, वजू से वजू, एक वजू से दूसरे वजू तक के गुनाह, एक नमाज से दूसरे गुनाह तक के नमाज, रमजान का मामला, तो गुनाह ऐसे माफ होते हैं। तो इस्लाम में इतनी ज्यादा अहमियत इन चीजों की। ये तीसरी चीज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई कि खालिक़िन्नासा बिखुल्क़िन हसन, कि लोगों से जब मिलो तो अच्छे अखलाक से मिलो, लोगों से जब मिलो तो अच्छे अखलाक से मिलो। अल्लाह के नबी वसल्लम ने बिल्कुल ये नहीं कहा कि जो लोगों में होंगे अपने होंगे, जो अपने पहचान वाले होंगे, जो अपने मदरसे वाले होंगे, जो अपने करीबी लोग, नहीं, जो भी मिले। अल्लाह के नबी ने नहीं कहा कौन हो वो, किस बिरादरी का हो, किस खानदान का हो, किस एरिए का हो, कहाँ का रहने वाला हो, कहाँ का नहीं हो, ऐसा कुछ नहीं। किस रंग और नस्ल का हो, कुछ नहीं। अल्लाह के नबी ने कहा खालिक़िन्नासा बिखुल्क़िन हसन, लोगों से अच्छे अखलाक से मिलो। एक दूसरी रात में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं ला तहकिरन्ना मिनल मारूफ शैया, किसी भी भलाई को मामूली ना जानो, हकीर ना समझो, यहां तक कि अगर अपने भाई से मिलना है तो मुस्कुरा करके मिलना, इसे भी हकीर ना समझो। और एक रवायत में मुस्कुरा करके मिलने को सदका भी कहा गया। ये कितनी अहमियत की चीजें हैं। और यकीन जानिए जिसके अंदर ये तीन सिफात
पैदा हो जाए तो आज भी वो इंसान ऐसा इंसान लोगों के दिल में बनेगा कि लोग कहेंगे कि बनना है तो इसके जैसा बनो। अरे अखलाक है तो इस नौजवान जैसा अखलाक पैदा करो। मिलने जुलने की चीजें हैं, अमानतदारी है, तो इस नौजवान से मिलकर के देखो ये मुसलमान है कि जिनकी तालीमात इतनी जबरदस्त है कि लोगों से लोगों में कोई भी हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई कोई भी हो पड़ोसी हो कोई भी हो सारे लोगों से अच्छे अखलाक से मिलना अच्छे तरीके से मिलना अच्छे अंदाज से मिलना इसकी कितनी ज्यादा अहमियत है। अच्छा अफसोस की बात यह भी है कि इंसान चाहता है कि सामने वाला मेरे लिए अच्छा हो लेकिन खुद नहीं चाहता कि मैं सामने वाले के लिए अच्छा हूं। ये बड़ी अफसोस की बात यह भी माशरे में। तो हम सबको ये भी देखना होगा कि इस्लाम की तालीमात जो भी हैं वो सब हर एक फर्द से मुतालबा करते हैं और हर एक शख्स से बात करते हैं। इस्लाम की तालीमात इंसान तैयार करते हैं अफराद तैयार करते हैं। तो हर फर्द की जिम्मेदारी है कि अपने अंदर तब्दीली लाए अपने अंदर वो चीजें पैदा करे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम सहाबा को भी नसीहत किया करते थे और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहाबी को भी नसीहत किया करते थे। और जो हदीस मैंने बयान की है ये हज़रत मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अल्लाह के नबी ने नसीहत की और ये बातें बतलाई कितनी अहमियत की बातें हैं। इन तीनों चीजों पर हम लोग ध्यान दें। फिर मैं एक बात दोबारा आप लोगों के सामने बयान कर दूं। नंबर एक कि जहां कहीं भी हम रहें अल्लाह से डरते रहें जो भी मामला हो जैसे भी आलम हो हम वहां से रब से डरते रहें और अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी ना करें। और नंबर दो गुनाह अगर हो जाए गलती अगर हो जाए तो फौरन तौबा इस्तिगफार करके कोई अच्छा काम करें ताकि वो बुराई मिट जाए अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ। और तीसरी चीज किसी से भी मिलें अच्छे अखलाक से मिलें अच्छे किरदार से मिलें। अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह आलमीन हमारे अंदर ये सिफात पैदा कर इला हम सबको नेक मुत्तकी परहेज़गार मुसलमान बना। आमीन व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।